नमस्कार श्रद्धालुओं, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं साध्वी करुणा आज इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि बटुक भैरव की सिद्धि कैसे प्राप्त करें इसके बारे में। श्रद्धालुओं, वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आप सभी से निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। तो श्रद्धालुओं, आइए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं कि बटुक भैरव की सिद्धि कैसे प्राप्त करें इसके बारे में। सिद्धि प्राप्त करना आसान नहीं होता। इसके लिए व्यक्ति को कई प्रकार की परीक्षा देनी होती है और जब बात बटुक भैरव की हो तो व्यक्ति को कुछ विशेष परीक्षा एवं अनुभवों का सामना करना पड़ता है, लेकिन इन परीक्षाओं को व्यक्ति आसानी से निकाल लेता है। इनकी सिद्धि के लिए व्यक्ति को 41 दिन तक साधना या पूजा करना होती है। साधना के लिए शांत और पवित्र स्थान चुनना होता है जहाँ कोई अपवित्र छाया ना पड़े। इसके साथ ही व्यक्ति को कुछ नियमों का पालन करना होता है, जैसे एक स्थान, एक दिया, एक आसन, एक माला और एक समय का चयन, साथ ही एक ही भोग का चयन भी करना होता है। जी हाँ, इन सभी चीज़ों को आप बदल नहीं सकते। इनकी पूजा रात को 12 बजे से 3 बजे के मध्य ही की जाती है, तो इसका विशेष फल प्राप्त होता है। अब जानते हैं कि सिद्धि के लिए इनकी पूजा कैसे करें। भैरव साधना किसी मनोकामना पूर्ति के लिए की जा सकती है, इसलिए आप मनोकामना के अनुसार संकल्प लें और इसके पश्चात साधना शुरू करें। बटुक भैरव की साधना दक्षिण दिशा में मुख करके की जाती है, तो आप भी इसके लिए दक्षिण दिशा का ही चयन करें। मंत्र जाप के लिए रुद्राक्ष या फिर हकीक की माला का प्रयोग करें। मंत्र जाप इन्हीं माला के द्वारा पूर्ण करें। बटुक भैरव की साधना रात्रि काल में ही करें। बटुक भैरव पूजा में केवल सरसों के तेल के दीपक का ही प्रयोग करें। आप साधना करते समय लाल या काले वस्त्र ही धारण करें। लड्डू के भोग का भोग लगाएं तथा साधना के बाद थोड़ा सा प्रसाद स्वरूप स्वयं ग्रहण करें और इसे कुत्ते को भी दें। बटुक भैरव को अर्पित किया गया नैवेद्य पूजा के बाद उसी स्थान पर ग्रहण करना महत्वपूर्ण माना जाता है। इस विधि से आप इनकी 41 दिन तक प्रतिदिन पूजा साधना करें। साधना प्रारंभ करने के लिए आप मंगलवार, शनिवार या फिर रविवार का दिन चुन सकते हैं। इनमें से किसी भी एक दिन से आप साधना को प्रारंभ करें। मात्र 41 दिन में आपको सिद्धि प्राप्त हो जाएगी और आपको आपके हर कार्य में सफलता प्राप्त होगी। सिद्धि बहुत पवित्र होती है, तो कभी भी इसका प्रयोग गलत कार्य के लिए या किसी का बुरा करने के लिए ना करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपकी सिद्धि समाप्त हो जाएगी और फिर से सिद्धि प्राप्त करना आपके लिए कठिन और जटिल हो जाएगा। बटुक भैरव की सिद्धि प्राप्त करने का यह एक बहुत ही आसान तरीका है। 41 दिन के बाद आपको बटुक भैरव के सिद्ध पीठ या मंदिर में जाकर वहाँ यज्ञ करना है और आपको वहाँ प्रसाद अर्पित करना है। यह कार्य आपको अवश्य ही करना है।
इसके बिना आपकी साधना अधूरी रह जाएगी। साधना करते समय एक बात का ध्यान रखें कि साधना के समय आपके आसपास सुरक्षा घेरा अवश्य बना हो, जिससे कोई भी नकारात्मक ऊर्जा या शक्तियाँ आपकी तरफ आकर्षित ना हो। इस प्रकार आप बटुक भैरव की साधना करके सिद्धि प्राप्त कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि जब व्यक्ति कोई साधना करता है तो उसके आसपास कई ऐसी शक्तियाँ विचरण करती हैं जो उसकी साधना में व्यग्न उत्पन्न करती हैं, व्यवधान उत्पन्न करती हैं, जिसकी वजह से व्यक्ति की साधना पूर्ण नहीं हो पाती और व्यक्ति को उस साधना का फल प्राप्त नहीं होता, उसे सिद्धि प्राप्त नहीं होती। अगर आप सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं तो साधना के दौरान आप सुरक्षा घेरा अवश्य ही बनाएं। सुरक्षा घेरा बनाने के बाद आपके आसपास जो शक्तियां हैं, जो नकारात्मक शक्तियां हैं, वे आपको किसी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचा सकती और आपकी साधना में किसी प्रकार का विघ्न उत्पन्न नहीं कर सकती। मुझे आशा है कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को दबाएं, जिससे कि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जानकारी को अपने मित्रों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो पर कमेंट करें। धन्यवाद।